दोस्तों ये लड़की यहाँ पर काफी उदास बैठी होती है। तभी ये देखती है कि यहाँ पर एक जादूगर बच्चा आ जाता है। लड़की सब देखकर काफी दंग रह जाती है। तभी बच्चा अपनी छड़ी हिला के इसको काफी सारे पैसे दे देता है, पर ये लड़की तब भी खुश नहीं होती है। तभी बच्चा सोचता है कि मैं इस लड़की को खुश करने के लिए क्या करूँ। तभी ये जो करता है वो देखकर आप दंग रह जाएंगे। तभी इसके लिए एक बहुत प्यारा सा बच्चे समेत आईफोन ले आता है। इतना सब कुछ देखने के बाद भी लड़की बिल्कुल खुश नहीं होती है। तभी छोटा जादूगर बच्चा बहुत चिंतित हो जाता है और सोचता है कि मैं क्या करूँ इसको खुश करने के लिए। तभी इसके दिमाग में आइडिया आता है और ये अपनी छड़ी हिला के लड़की के लिए एक गाड़ी ले आता है। इतना सब कुछ होने के बाद भी लड़की बिल्कुल खुश नहीं होती और उदास ही रहती है। जादूगर बच्चा सोच ही रहा होता है, तभी उसके दिमाग में आइडिया आता है और फिर जो वो करता है दोस्तों वो देखकर आप लोग दंग रह जाओगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों माता पिता से प्यार करते हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब करके इमोजी कमेंट कर देना। जादूगर बच्चा लड़की के लिए एक प्यारी सी कैट ले आता है, जो देखकर वो लड़की बहुत खुश हो जाती है। जादूगर बच्चा उसको खुश करने के बाद वापस वहाँ से चला जाता है। लड़की अब पहले से ज्यादा बहुत खुश होती है और उस बिल्ली के साथ खुशी खुशी खेलने लगती है।